सर्दियों में इसको बना डाला तो लाइफ झींगा लाला। इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए 1 चम्मच बेसन, कुछ बादाम के टुकड़े, कुछ पिस्ता, कुछ अदरक, 1 चम्मच घी, केसर और दूध। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पैन में 1 चम्मच घी डालेंगे और उसको गरम कर पिघला देंगे। जब तक वो पिघलता है उसके अंदर हम डालेंगे, देखिए घी पिघल रहा है मेरा। उसके अंदर फिर हम 1 चम्मच बेसन डाल देंगे। इसको अच्छी तरह तक सुनहरा होने तक भूनेंगे। और अब देखिए ये हल्का हल्का सुनहरा होते जा रहा है और जले ना, ये आप ध्यान रखिए ये जले ना, जलने से इसका टेस्ट बिगड़ जाएगा। तो अब ये थोड़ा सा ब्राउन कलर का हो गया है तो इसमें हमने दालचीनी डाल दी, अदरक डाल दिया और उसके बाद इसमें हमने दूध डाल दिया। तो गर्मा गर्म दूध डाला है और इसको 1-2 बॉयल और उसमें केसर वाला दूध भी डाल दिया है। तो इसको 1-2 उबाल लेने तक हम उबालेंगे दूध को। जब तक दूध उबल रहा है उसके अंदर हमने कटे हुए बादाम और पिस्ता भी डाल दिए हैं और इसको 1 उबाल लेने तक चलाएंगे ताकि दूध तले पे ना लगे। और अब 1 उबाल आ गया है, इसको हमने कप में ट्रांसफ़र कर लिया है और वाकई ये दूध बहुत टेस्टी बना है। मैं आपको लग रहा होगा कि मैं झूठ बोल रही हूँ, इसमें बिल्कुल भी शक्कर की ज़रूरत नहीं है। ये वाकई में बहुत मीठा है और आप बनाइए और मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा।